So ये गाइस कैसे हो आप सभी लोग, वेलकम बैक टू अवर अनदर वीडियो। तो गाइस आज हम इसके अंदर करने वाले हैं ओनली पिस्टल चैलेंज। पिस्टल चैलेंज मतलब समझते हो आप कैसे होता है, मतलब पिस्टल चैलेंज। तो हम वही करने वाले हैं। ओके गाइस चलो तो वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं, उसके बाद जब हम गेम में चलेंगे तो इसको स्लो कर देंगे। ओके जिस बंदे ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करो, सब्सक्राइब करो फटाफट और बेल नोटिफिकेशन भी ऑल पे सेट कर देना, मतलब घंटा दबा देना। ओके और वीडियो को लाइक कर देना और शेयर तो पता नहीं करते तो रहने दो, शेयर नहीं करना क्योंकि तो मैं करते ही नहीं। अज्जू भाई का भी नहीं करते तो मेरा क्या घंटा करोगे। ठीक है गाइस तो चलो हम आ चुके हैं यहाँ पे गेम के अंदर, हम उतर चुके हैं प्लेन से। तो देखते हैं आगे क्या होता है गाइस। ठीक है और हम उतरने वाले हैं, कहाँ उतरने वाले हैं हम, जगह का नाम क्या है इसका, इसका हैंगर जाने वाले हैं हम। ओके इसके अंदर देखते हैं कुछ मिलता है नहीं हमें, हैंगर तो कुछ मिलने वाला है नहीं, देखते हैं ओनली पिस्टल चैलेंज। ओके देखते हैं क्या मिलता है। भाई तो सामने यहाँ पे कटाना मतलब तलवार पड़ा हुआ है, कतई मुंडी छीनने वाला। ओके गाइस उठा देते हैं फटाफट से, चलते हैं नीचे की साइड। नीचे देखने वाले हैं क्या कुछ नहीं है। ओके गाइस तो चलो अंदर चलते हैं, अंदर नहीं पहले बाहर लूट करते हैं। M16 भाई मतलब कोई भी चैलेंज करता हूँ हर बार सबसे पहले M16 मिलता है यार, क्या भी क्या कौन दोनों को। कि तो हम पिस्टल ढूंढने वाले हैं, पिस्टल मिल जाए यार, पिस्टल नहीं मिलती। जब नहीं चाहिए होती ना पिस्टल तब पिस्टल ही पिस्टल मिलती है। देखो अब नहीं मिलेगी भाई, बिल्कुल नहीं मिलेगी। देखना तुम पिस्टल मिलेगी करता हूँ तब देखते जाना साहब। पिस्टल तो भाई मिलेगी ही नहीं, मैं बता रहा हूँ नहीं मिलेगी पिस्टल। नहीं सीधा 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 बस भाई देख रहे हो अभी तक पिस्टल नहीं मिला वाला है, मतलब पिस्टल मिला ही नहीं भाई अभी तक। ओ भाई चलो जीटी मिल चुका भाई, बहुत बढ़िया। चलो एक पिस्टल मिला यार, देखो कितनी देर बाद मिला, बहुत ज्यादा देर होगी इसको पिस्टल नहीं मिला था यार। मशरूम भाई मशरूम मिले थे, ठीक है फटाफट चलो खा लिया, भागते यहाँ से। कोई बंदा मिल जाए बस मजा आ जाएगा, पिस्टल चैलेंज कर रहे हैं, कोई बंदा मिल जाए तो मजा आ जाएगा। टावर के ऊपर क्या है, ये टावर के ऊपर क्या है, और मेडिकिट खा लेते हैं चलो। अरे भाई ये क्या है ओ भाई छोटा वाला शॉटगन, इसको उठाएंगे एमो उठा ली भाई, बहुत बढ़िया। इससे बंटम मारेंगे। ओनली रेड नंबर से नीचे बात ही नहीं करते गाइस हम। ओके रेड नंबर से नीचे बात नहीं करते हम। तो बंदा मार आएगा सबसे पहले बंदे को वन टैप देंगे, वन टैप ही, ओनली रेड नंबर, उससे नीचे बात नहीं करते हम। ओके गाइस ओके स्कार में फेंक देते इसको, एमो भी फेंक देते हैं इसकी। बस मेरे को थोड़ी शॉटगन एमो और मिल जाए फिर अच्छा रहेगा, फिर बंदों को मारेंगे बुया लेंगे। ओके गाइस तो वीडियो को एंड तक देखना होगा। भाई तक जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो, लोग क्या कर रहे हो, और लाइक भी कर देना, और शेयर तो पता नहीं करते, रहने देना, शेयर रहने देना तो नहीं करते भाई तुम, हमें पता है। टोटल गेमिंग अज्जू भाई का भी नहीं करते हो, हमारे क्या घंटा करोगे, रहने देना तुम, रहने देना भाई, तुमसे ना हो पाएगा ललवा। अबे क्या हो गया, 1 मिनट रुकना गाइस, मैं कुछ कर रहा हूँ, 1 मिनट। हाँ चलो ठीक है। तो गाइस अभी अब कार में बैठने वाले हैं, तो हम बैठ चुके हैं कार में यहाँ पे। तो बूम बैम चलते हैं अब आगे की साइड। कहाँ चले बताओ, कहाँ चले, जोन आ रहा है भाई, पहले हम जोन के अंदर चलते हैं, काम करते हैं, जोन के अंदर चलते हैं। ठीक है बंदा नहीं मिल रहा है यार, एक भी बंदा नहीं है। चलो जब बंदा मिलेगा तो ना मैं मतलब स्किप कर देता हूँ यहाँ से, जब बंदा मिलेगा तब स्लो कर लेंगे, मतलब फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। ओके यहाँ से स्लो कर लेते हैं वरना बोर हो गए तुम फालतू के।
तो चलो गाइस फाइनली हम इस लॉन्च से जाने वाले हैं हम गाइस। ओके चलो बूम बैम करते हैं 1 2 बहुत पूरा घुमा दूंगा भाई, पूरा ऊपर तक चले जाएंगे गाइस। पूरा मतलब देखो पूरा कर दिया मैंने। चलो गो लेट्स गो। और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में बहुत ऊंचे, पूरा कोहरा ही कोहरा चारों तरफ। तो गाइस हम आ चुके हैं। चलो ओ भाई इमोट ये वाला है मेरे पास, ये सीजन 39 लाइट पास का इमोट ये मैंने ले लिया था लाइट पास। तो हम करते हैं इमोट क्या मिलता है देखते हैं। शॉटगन है मिले तो काफी अच्छा रहेगा। अरे हट भाई गरोजा मतलब कुछ भी क्या यार, मतलब भी देते नहीं है भाई, शॉटगन एमो दे ही नहीं रहे यार। उनको यहाँ पे बंदे है ही नहीं यार, बंदे ही नहीं है। तो बंदा मिलेगा ना तो मैं क्या करूँगा, स्किप कर देते हैं यहाँ से। उसके बंदा मिलेगा तो स्लो कर लेंगे। हो गाइस बहुत ज़्यादा स्किप कर दिया मैंने वीडियो पीछे की साइड। अब बंदा नहीं मिल रहा यार, कोई बंदा। अबे भाई कार खड़ी है, बंदा गाइस। वन टैप ओनली वन टैप। तो हमें थोड़ी शॉटगन की हमें मिल गई थी वहाँ से, थोड़ी नहीं है वैसे काफ़ी 86 में बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है तो देख लेते हैं यहाँ चढ़ के बंदा कहाँ ऊपर बैठा हुआ, उसको वन टैप देंगे। ओनली वन टैप, रेड नंबर ओनली। रेड नंबर से नीचे बात नहीं करते गाइस हम, रेड नंबर से नीचे बात नहीं करते। देख सकते हो हमारा करारा सा वन टैप देने वाला बंदे को अब। ठीक है चलो यार चलते हैं वन टैप देने के लिए नीचे। भाई कहाँ है बंदा? बंदा नहीं है भाई। अरे नहीं बंदा कहाँ है? भाई। अरे भाई बंदा कहाँ है भाई? चलो ऊपर चलते हैं, ऊपर की साइड चलते हैं। बंदा कहाँ है? हमको ढूंढना है, उसको वन टैप देना है। रेड नंबर से नीचे बात ही नहीं करते हम। ओके गाइस रेड नंबर से नीचे बात ही नहीं करते। चलो भाई चलो चलते हैं। अबे अबे लाइन में भाई। Music